BMG 110 कंप्रेशर की जगह BMK 110 जो कंप्रेशर लगा रहे हैं उसके लिए इस PCB में सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए हमें ये जिग चाहिए होती है जो सबके पास है, और इस जिग में हमें करना क्या है। करने के लिए ये वाइट कलर का जो कनेक्टर है इसको हम ये 202 नंबर वाले कनेक्टर में रिफिक्स करेंगे। ठीक है, इसको करने के बाद हमें जिग को ऑन करना है। जिग को ऑन करने से पहले ये जो छोटे डिप स्विच हैं, ये छोटे सारे डिप स्विच ऊपर की तरफ होने चाहिए, सारे ऑन होने चाहिए। ऑन करने के बाद में हमें इस बटन से इसका ऑन करना है जिग को ऑन करने के बाद हमें एक बार पुश बटन को दबाना है। पुश बटन दबाने के बाद आपको मॉडल नंबर दिखाई देगा। मॉडल नंबर दिखाई देने के बाद इस बटन को लॉन्ग प्रेस करना है तो ये सेलेक्टेड हो जाएगा। ये सेलेक्टेड आ गया, और सेलेक्टेड